दोस्त यहाँ पर ये लड़की भागती हुई आती है और वहाँ पर खड़े पुतले का चश्मा लगाकर वहाँ पर बड़ी कुर्सी पर बैठ जाती है, क्योंकि ये लड़की चोरी कर कर भागी हुई होती, तभी इसके पीछे पीछे सिक्योरिटी गार्ड भी आ जाता है। सिक्योरिटी गार्ड लड़की को चारों तरफ देखता है लेकिन लड़की कहीं पर भी नहीं मिलती है। फिर वह गार्ड पुतले के पास जाकर उसके पर्स को उतार लेता है और वहाँ पर पुतला बनी बैठी लड़की के हाथ को उठाकर उसे चेक करता है। फिर उस पुतले की कैप को उतार कर उस लड़की के सर पर रख देता है। इसके बाद ये लड़की इस गार्ड के साथ कुछ ऐसा करती है, देखने के बाद वो गार्ड काफी ज्यादा डर जाता है। इस लड़की ने इस गार्ड के साथ ऐसा क्या किया इसे देखने से पहले दोस्तों माँ की कसम देने वाले वीडियो को तो भर भर कर लाइक देते हो, लेकिन आज देखते हैं रात दिन मेहनत करने वाले प्यारे पापा के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। और फाइनली जब सिक्योरिटी गार्ड लड़की की चश्मा उतार कर देखता है तो वह उसे डरा देती है और सिक्योरिटी गार्ड वहां से भाग जाता है।